तो दोस्तों एक नया वीडियो में फिर से आप लोग का स्वागत करते हैं। और अभी आप लोग देख सकते हैं मेरे पास एक हीरो की जो ग्लैमर है डिजिटल मीटर में, और ये BS4 की गाड़ी है कार्बोरेटर मॉडल में। इसका इंजन से बहुत ख़राब साउंड आ रहा है। तो ये क्यों ख़राब साउंड आ रहा है, किस लिए ख़राब साउंड आ रहा है, क्या खराबी हो सकता है, चलिए इसके बारे में हम देखेंगे। और पहले मैं बोलना चाहूँगा आप लोग का, अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो एक लाइक कर दीजिए, और चैनल में नया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। चलिए बिना देरी करते हुए आप लोग को इंजन को ले चलते हैं और इंजन का आवाज़ सुनाते हैं। दोस्तों हमने चाबी को ऑन कर दिया है और सेल्फ इसका ख़राब है। सेल्फ से स्टार्ट नहीं होगा तो हम किक का यूज करेंगे और किक से इसे स्टार्ट करेंगे। और गाड़ी काफ़ी पुराना हो चुका है, लेकिन चलिए इंजन का आवाज़ को हम सुनते हैं। तो आप लोगों ने सुन लिया होगा कि किस तरह से इंजन से आवाज़ आ रहा है, बहुत ख़राब आ रहा है। ऐसा लग रहा है कि कोई चीज़ बहुत ज़्यादा घिस रहा है। ये क्या चीज़ का आवाज़ है दोस्तों? ये हमारा टाइमिंग चेन का आवाज़ सुनाई दे रहा है। तो चलिए हम टाइमिंग चेन किस तरह से चेक करेंगे, ख़राब है या सही। ख़राब साबित करने के लिए हमें क्या चीज़ खोलना होगा और कहाँ से हमें चेक करना चाहिए, इसके बारे में सीखेंगे। तो चलिए हम कैमरा को उस साइड ले जा लेते हैं, उसके बाद आप लोग को दिखाते हैं। दोस्तों टाइमिंग चेन जब कभी भी ख़राब है या सही है, उसे चेक करने के लिए जो टेंशनर हमारा यहाँ पर लगा हुआ है, इसे खोलना होगा सबसे पहले, और यहीं से हमें चेक करना होगा। हो सकता है इसका टेंशनर भी ख़राब हुआ होगा या तो टाइमिंग चेन केवल ख़राब हुआ होगा, लेकिन दोनों ही चीज़ को हमें चेक करना ज़रूरी है। चलिए सबसे पहले हम 8 नंबर की 2 बोल्ट को रिमूव कर लेते हैं, उसके बाद चेक करेंगे। और चेक करने का तरीका मैं बताऊंगा आप लोग को, और साथ ही साथ टाइमिंग चेन किस तरह से हम चेंज कर सकते हैं, कितना तक हमें खोलना होगा, इसके बारे में भी यही वीडियो में आप लोग को देखने को मिल जाएगा। तो वीडियो में बने रहिए। चलिए हम इसे खोल लेते हैं। तो दोस्तों हमने यहाँ से दोनों बोल्ट को खोल लिया है टेंशनर का, यहाँ से आप लोग देख सकते हैं। और इसमें कुछ अलग ही प्रॉब्लम आ गया है। यहाँ से आप लोग देख सकते हैं, मैंने यहाँ जो टाइमिंग चेन का जो पिनियन होता है, इसका कवर को मैंने खोल लिया। और यहाँ से अगर आप लोग ध्यान से देखिएगा तो पूरा सूखा पड़ा हुआ है। ऐसा लग रहा है कि इसमें एक भी मोबिल नहीं है, मोबिल एक भी नहीं आ रहा है इसमें, पूरा सूखा में चेन चल रहा है। चलिए हम देखते हैं टेंशनर ख़राब है या टाइमिंग चेन ख़राब है। टाइमिंग चेन हमें टाइट ही लग रहा है, वैसा कुछ टाइमिंग चेन से दिक्कत नहीं लग रहा है, लेकिन टेंशनर को हम चेक करते हैं। देखिए दोस्तों टेंशनर भी हमारा सही है, टेंशनर भी हमारा सही है, और साथ ही साथ टाइमिंग चेन भी हमारा सही है। टेंशनर भी सही है और टाइमिंग चेन भी हमारा सही है। ये आवाज़ क्यों आ रहा था, लेकिन टाइमिंग चेन का आवाज़ क्यों आ रहा था दोस्तों? यह आवाज़ आ रहा था, इसमें जो मोबिल जो इसमें चढ़ नहीं रहा है, सूखा में ही घूम रहा है, उसी के चलते ये आवाज़ आ रहा था। हम चेक करते हैं मोबिल इसमें है या नहीं। उसके लिए हमें उस साइड जाना होगा, क्लच साइड। देखिए दोस्तों यहाँ पर से जो स्क्रीन दिया हुआ है, आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पर से स्क्रीन दिया हुआ है जो मोबिल का लेवल चेक करने के लिए, लेकिन स्क्रीन हमारा पूरा गंदा हो चुका है। लेकिन सुपर स्प्लेंडर और ग्लैमर की जो इंजन होती है इस मॉडल की, इसमें एक खासियत कंपनी ने दे रखा है। यहाँ से आप लोग देख सकते हैं एक 10 नंबर की बोल्ट दिया हुआ है, जो मोबिल का लेवल को चेक करने के लिए दिया हुआ है। इसे जब भी आप खोलेंगे, अगर स्क्रीन में आपको दिखता नहीं है, यहाँ जो ये जो स्क्रीन है, स्क्रीन में अगर आपको मोबिल नहीं दिखता है, इंजन ऑयल का लेवल आपको दिख नहीं रहा है, तो किसी भी 10 नंबर की साइज पाना या रिंग पाना, या इस तरह से टी हैंडल की मदद से 10 की जो गोटी लगती है, इससे आप इसे खोल सकते हैं। और खोल के आप चेक कर सकते हैं इसमें मोबिल है या नहीं, यानी इंजन ऑयल है या नहीं। अगर इंजन ऑयल होने के बावजूद भी इसमें इंजन ऑयल हेड में नहीं चढ़ रहा है, तो हमारा पंप खराब हो सकता है। लेकिन इसमें हम देख रहे हैं कि इंजन ऑयल एक भी नहीं है, इंजन ऑयल एक भी नहीं है, इसमें से निकल नहीं रहा है। इसका मतलब इंजन ऑयल हमारा पूरा इंजन में ख़त्म हो चुका है, जिसके वजह से ये आवाज़ आ रहा है। हम इसमें
केवल इंजन ऑयल को फिल करेंगे, उसके बाद देखेंगे कि हमारा इंजन का आवाज़ सही होता है या नहीं। और ऐसा कंडीशन में बहुत कुछ ख़राब हो जाता है। यहाँ पर से अगर हेड के ऊपर में अगर देखेंगे तो इसका जो कायम होता है, रोकर होता है, ये सब भी ख़राब हो सकता है। तो पहले हम इसमें इंजन ऑयल को डालेंगे, उसके बाद हम देखेंगे कि अभी तो आवाज़ करता है या आवाज़ में सुधार होता है। तो सबसे पहले चलिए हम इंजन ऑयल को डाल लेते हैं। तो दोस्तों फाइनली मैंने मोबिल का ड्रेन बोल्ट को खोल दिया है, यहाँ से आप लोग देख सकते हैं। और इसमें मैंने ये जो गमला लिया है, इसमें एक बूंद भी इंजन ऑयल टिपका नहीं है, यानी मोबिल इसमें एक बूंद भी नहीं टिपका है, पूरा सूखा पड़ा हुआ है। चलिए हम इसे वापस से फिट कर देते हैं। तो हम इसमें इंजन ऑयल डालेंगे। और इंजन ऑयल देखिए मेरे पास 1 लीटर का इंजन ऑयल है, 1 लीटर है, जबकि इसमें 900 ml डालाता है। तो इसे हम 1 लीटर का इंजन ऑयल को हम 900 ml इसमें डालाता है, उसमें किस तरह से डालेंगे, कैसा हम पता लगाएंगे। खासकर इस गाड़ी में आराम है, इजी है, कोई दिक्कत नहीं है। जो मोबिल के जो लेवल बोल्ट को मैंने खोला है, इससे अगर मोबिल आने शुरू हो जाएगा, निकलना शुरू हो जाता है, तो हमें उतना ही डालना होगा। तो चलिए हम इसे डाल लेते हैं। देखिए दोस्तों, यहाँ से आने शुरू हो गया, यानी हमारा मोबिल सही हो गया है। अब इसे हमें लगा देना है। जबकि यहाँ से हमें स्क्रीन से कुछ दिख नहीं रहा है, लेकिन यहाँ से हमने पता लगा लिया है कि कितना मोबिल डालना चाहिए। और इसमें कुछ बच रहा है, देखिएगा, देखिए 100 ml मोबिल इसमें बच चुका है, 100 ml बच गया, 900 ml डला गया है। अब हम इसे टाइट कर देंगे और इंजन को हर बार स्टार्ट करके देखेंगे। जबकि मैंने कुछ भी लगाया नहीं है, केवल टेंशनर को टाइट कर दिया है। और उस साइड जो टाइमिंग चेन का कवर है, टाइमिंग चेन पिनियन का कवर है, उसे भी मैंने खुला ही छोड़ दिया है। देखते हैं मोबिल चढ़ता है या नहीं। अगर फिर भी मोबिल नहीं चढ़ेगा तो हमारा जो मोबिल पंप है वो भी ख़राब हो चुका है। इसलिए हम सबसे पहले ऐसे ही से गाड़ी को स्टार्ट करके देखते हैं। चलिए हम चाबी ऑन कर लेते हैं और गाड़ी को स्टार्ट करेंगे। देखिए दोस्तों, हमने गाड़ी स्टार्ट कर दिया है और अभी तक मोबिल आया हुआ नहीं है। देखते हैं, देखिए आना शुरू हो गया और इंजन का आवाज़ भी सही हो गया। देखिए मोबिल आ रहा है, इंजन ऑयल आ रहा है और इंजन का आवाज़ भी पूरा स्मूथ हो गया है। इंजन में किसी प्रकार का कोई आवाज़ नहीं रह गया है, यानी हमारा ये इंजन जो है बच गया है। अभी सुनिए, पहले सुनाई दे रहा था कुछ और अभी आप सुन सकते हैं किस तरह सुनाई दे रहा है। पूरा इंजन स्मूथ हो गया है। तो इसमें केवल इंजन ऑयल का दिक्कत है, उसके चलते टाइमिंग चेन आवाज़ कर रहा था बहुत ज़्यादा और रोकर वगैरह भी आवाज़ कर रहा था। तो चलिए इन सब चीज़ों को हम वापस फिट करेंगे। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं आप लोग को वीडियो में जानकारी मिल गया होगा कि जब कभी भी इस तरह से इंजन में बहुत ख़राब साउंड आता है तो क्या क्या चेक करना चाहिए, कैसे चेक करना चाहिए। और इसमें आपने देख लिया कि मोबिल एक भी नहीं था, एक बूंद तक मोबिल नहीं था, एक बूंद भी इसका इंजन में से नहीं निकला। और जैसे हमने नया मोबिल को डाला तो इंजन का साउंड भी एकदम मक्खन जैसा सही हो गया है। तो आप लोग इसी तरह से मोबिल को ध्यान दीजिएगा, इंजन आपका बचा हुआ रहेगा। तो उम्मीद करते हैं वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल में अभी तक नया है चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि इसी तरह का जानकारी भरा वीडियो हमेशा मैं अपने चैनल पर अपलोड करते रहता हूँ। तो वीडियो को पूरा देखने के लिए आप लोग को बहुत बहुत धन्यवाद।